दोस्तों ब्रीडिंग सीज़न शुरू हो चुका है और बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं या घबरा जाते हैं। इसीलिए गुजारिश है कि ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि अगर पूरी वीडियो देखेंगे तो कॉकटेल ब्रीडिंग आपकी बाएं हाथ का खेल बन जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको अहम ब्रीडिंग टिप्स और एक ख़ास ब्रीडिंग फार्मूला बताऊंगा, जिसे इस्तेमाल करने के बाद इंशाल्लाह 10 से 15 दिन के अंदर आपकी कॉकटेल ब्रीडिंग शुरू कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सलीम और आप देख रहे हैं पिंचेस पैराडाइज। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि कॉकटेल क्यों बेहतरीन ब्रीडिंग बर्ड है। कॉकटेल गर्मी और सर्दी दोनों मौसमों में ब्रीडिंग करता है। ये साल की 12 महीने ब्रीडिंग कर सकता है। इसकी ब्रीडिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है, यह ज़्यादा अंडे देता है और ज़्यादा बच्चे पालता है। ये बहुत मजबूत और मजबूत परिंदा है। ये बहुत ऐसा होता है कि इसको ज़्यादा बीमारी भी नहीं लगती और ज़्यादा सर्दी गर्मी भी नहीं लगती। ठीक है ना दोस्तों, गर्मी और सर्दी दोनों को आसानी से बर्दाश्त करता है। ख़ासतौर पर गर्मियों में हीट को बहुत अच्छी तरह से हैंडल करता है। घरेलू माहौल में आसानी से एडजस्ट हो जाता है। ये मेरे ख़ास ब्रीड है जो मैंने 3 से 4 साल से पाली हुई है, और यकीन करें मैंने अपना पूरा सेटअप सिर्फ एक जोड़े से तैयार किया। एक जोड़े से मैंने 10 जोड़े तैयार की, जिसकी वीडियो मैं पहले ही शेयर कर चुका हूँ। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टिप्स नंबर 1, जिन्स की तस्दीक। सबसे पहले ये कंफर्म करें कि आपके परिंदे नर और मादा है। अगर दोनों मादा हो जाए ब्रीडिंग नहीं होगी, परिंदा आपस में लड़ेंगे, आपकी कीमती वक्त और पूरा ब्रीडिंग सीजन ज़ाया हो जाएगा। इसीलिए जेंडर कंफर्म होना बहुत ज़रूरी है। टिप्स नंबर 2, मुकम्मल तैयारी और सेहत। ब्रीडिंग से पहले ब्रीडिंग परिंदे मुकम्मल पर निकली हुई हो, सेहतमंद और एक्टिव हो। अगर कम उम्र हो या लड़ाई करे तो ब्रीडिंग नहीं होगी। मैं इसी मौजू पर पहले ही एक मुकम्मल वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। याद रखिए दोस्तों, अगर जोड़ा नहीं बनेगा तो मीटिंग नहीं होगी। अगर मीटिंग नहीं होगी तो अंडे नहीं आएंगे, और अगर अंडे नहीं आएंगे तो बच्चे नहीं निकलेंगे। तो हमें सब चीज़ों का बराबर ख्याल रखना है दोस्तों। कॉकटेल को मुकम्मल सुकून, शोर से पाक माहौल, बार बार डिस्टर्ब ना करे। कॉकटेल को ऐसा जगह चाहिए वो जगह जो पुरसुकून हो, मुकम्मल सुकून हो वहाँ पर, और शोर शराबा कम हो। ठीक है ना दोस्तों। अब पिंजरे का साइज़ लोग अक्सर कॉकटेल को छोटा दे देते हैं या बड़ा तो खैर फिर भी ठीक है, लेकिन छोटा जगह कॉकटेल के लिए अच्छी नहीं होती। हमेशा बड़ा पिंजरा इस्तेमाल करें। बड़ा पिंजरा अच्छी मूवमेंट होंगी, इसी में अच्छी ब्रीडिंग होगा। छोटा पिंजरा अंडे टूटने का सबब बनता है, बच्चे मर भी सकते हैं दोस्तों। सही उम्र। कॉकटेल 12 से 14 माह में ब्रीडिंग के काबिल होता है, लेकिन जल्दी ब्रीडिंग में अनफर्टाइल अंडों का खतरा होता है। हमेशा मुकम्मल बालिग परिंदों से ही ब्रीडिंग करवाए। ठीक है ना दोस्तों। अगर आप चाहते हैं कि ब्रीडिंग कामयाब हो तो सॉफ्ट फूड रोज़ाना देना लाजमी है। अगर सॉफ्ट फूड ना दिया जाए, मीटिंग नहीं होगी, अंडे ख़राब हो सकते हैं, परिंदे अंडे छोड़ देती है, बच्चे मर सकते हैं। बेहतरीन सॉफ्ट फूड की चीज़ें यही है कि ब्रीडिंग सॉफ्ट फूड हल्का उबला हुआ चावल, भीगी हुई दाने, बारीक कटी पालक, भीगी हुई दालें, कद्दू की बीज, धनिया और पुदीना। दोस्तों आप इसको भिगोई हुई दालें में अब मुख्तलिफ दालें आ गई। आपको जो भी दालें आसानी से मिल जाए आप वही इसको दिया करें, रात भर भिगो कर, और फिर सुबह अपने परिंदों को दिया करें। तो इससे बेहतरीन साइज़ होगा उसी का, और बेहतरीन ब्रीडिंग होगी आपके पास। एक और चीज़ दोस्तों कि आपने जो बंग होता है ना, बंग लाजमी कॉकटेल को देना है, क्योंकि बंग से उसकी अंदर बहुत एनर्जी होती है। ये तमाम चीज़ें कुदरती तौर पर प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, जिंक, पोटाशियम पर मुश्तमिल होती है, और ब्रीडिंग के लिए बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। अगर आप कॉकटेल के लिए प्रच डंडा की टिप, अपनी लोहे जो बैठने का स्टिक होता है दोस्तों, अगर आप लोहे का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें दोस्तों। ना ज़्यादा पतला होना चाहिए स्टिक, ना ज़्यादा मोटा हो। ऐसा हो कि परिंदे पंजे फैला कर बैठ सके उसी पर।
इससे मीटिंग लंबी होती है, बैलेंस अच्छा रहता है, ब्रीडिंग कामयाब होती है दोस्तों। नेस्ट बॉक्स बड़ा और मजबूत होना चाहिए दोस्तों। आप कॉकटेल को बड़ा नेस्ट बॉक्स दिया करें। छोटा बॉक्स अंडे तोड़ देता है, बच्चे ज़ाय हो सकते हैं। नेस्ट बॉक्स हिलता न हो, अच्छी तरह साफ हो दोस्तों। कॉकटेल बहुत हसास और मूडी होता है, ज़रा सी हरकत पर भी वो अंडे छोड़ देता है दोस्तों। अहम वार्निंग यही है कि ये फार्मूला सिर्फ सर्दियों में इस्तेमाल करें, गर्मियों में इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें ज़्यादा गर्म तासीर होती है। इसमें अज्जा यही है कि काला चना, लाल चावल दोनों को रात भर पानी में भिगो दें, सुबह आप इसे पानी निकाल दें, इसमें सूरजमुखी के बीज शामिल करें, फिर शामिल करें इसमें 1 चम्मच वनीला सिरप, मछली की तेल की 4 कैप्सूल, 2 विटामिन कैप्सूल, अच्छी तरह मिक्स करें और हफ्ते में सिर्फ 3 दिन दें। मुसलसल 7 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें दोस्तों। इसके नताइज ये होंगे कि 4 से 7 दिन में मीटिंग शुरू होगी, अंडे आना शुरू होंगे, बेहतर फर्टिलिटी होगी, ज़्यादा बच्चे निकलना शुरू हो जाएंगे। ये फार्मूला उन परिंदों के लिए है भी बेहतरीन है जो कम अंडे देते हैं, जिनके अंडे नहीं निकलते, मादा नर को कबूल नहीं करती, बच्चे जल्द मर जाते हैं या अनफर्टिलिटी का मसला आता है दोस्तों। तो ये इस फार्मूले को आप इन सब हालात में दे सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि आने वाले हर मालूमाती वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों ये थी हमारे आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार लाजमी दीजिए। तो मिलती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।